أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسول ربنا بالحق والصلاة والسلام وتحية والإكرام على من اختاره من شجرة الأنبياء ومشكاة الزيا والمنهاج البادي والكتاب الهادي مولده بمکہ و ہجرته بطیبہ علی بہا ذکرہ بحجت کافیہ و موعظۃ شافیہ ارسلہ بالدین المشہور والعلم الماسور والکتاب المستور و نور الساطع و ضیاء اللامہ مولانا و مولا الثقلین نبی الحرمین محبوب رب المشرقین والمغربین صاحب قاب و قوسین جد الحسن والحسین ابی القاسم المحمد اما بعد فقط قال حق سبحانہ تبارک و تعالی فی محکم کتابہ الکریم وہو ازق الصادقین وقولہ الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین منی وانا من الحسین. محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے اس ماہ مبارک شعبان کی آپ سبھی حضرات کو میں اپنی جانب سے اور حسینی چینل کی جانب سے بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں. یہ مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جسے کئی سعادتیں حاصل ہیں. یہ مہینہ جہاں ملکہ شام شہزادی اولیاء مقام ثانیہ زہرا زینب کبریٰ شہزادی زینب کی ولادت سے شروع ہوتا ہے، وہیں اسی مہینے میں ہمارے اور آپ کے آخری امام حضرت حجت کی ولادت کی بھی تاریخ ہے. یہ مہینہ اپنے اندر برکات اور فیوز کا ایک بے بہا سمندر ہے کہ جو متقین کے لیے اور مومنین کے لیے رحمتوں کا مہینہ ہے. اس مہینے کے بعد ماہ مبارک رمضان کا مہینہ وارد ہوتا ہے جو جس کو سردار الشہور کہا گیا ہے کہ وہ مہینوں کا سردار ہے. آج جس موضوع کو منتخب کیا گیا ہے وہ ولادت سید الشہداء ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام کی تاریخ سے منسوب ہے. آپ کی ولادت 3 شعبان کو مدینہ منورہ میں ہوئی. آپ کی ولادت شہزادی عالمیان بطول عذرا حضرت زہرا سلام اللہ علیہا کے گھر میں ہوئی. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام ائمہ اہل بیت میں اپنا منفرد مقام رکھتے ہیں کہ جہاں آپ 55 میں آخری ہیں وہیں آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے واقعات اور اتنے فضائل بیان کیے ہیں کہ تاریخ اس کا احاطہ کرنے سے قاصر ہے. امام کی فضیلتوں میں سب سے پہلی فضیلت یہ ہے کہ امام اس گھر میں پیدا ہوئے کہ جہاں وحی کا نزول اور آیتیں اترتی تھیں. آپ کی آغوش تربیت وہ آغوش تھی کہ جو عصمت و طہارت کا منبع و مرکز ہے. آپ کے والد بزرگوار امام المتقین امیر المومنین غالباً کل غالب علی ابن ابی طالب علیہ السلام ہیں.
کہ جو دنیائے عالم و آدم میں اپنی نظیر نہیں رکھتے۔ امام کے برادر بزرگ امام حسن علیہ السلام جو امامت کے سلسلے کی دوسری کڑی ہیں، امام کی دو بہنیں جناب زینب اور جناب ام کلثوم ہیں۔ امام کی زندگی کا اگر ہم چیدہ چیدہ بھی مشاہدہ کریں تو ہر موڑ پر، ہر باب پر، ہر قدم پر فضیلتوں کا سمندر نظر آتا ہے۔ امام کی ولادت 3 شعبان کو ہوئی، 3 شعبان کو فطرس کا واقعہ ہم سنتے ہیں۔ فطرس کے واقعے کے لوگوں نے انکار بھی کیا، لیکن بہرحال وہ واقعہ تاریخ میں ثبت ہے۔ فطرس کون تھا، فطرس کیا تھا؟ فطرت ماتوف فرشتہ تھا جس کے بالوں پر خدا نے عتاب الٰہی سے ختم کر دیے تھے۔ جب 3 شعبان کو اس نے دیکھا کہ فرشتوں کے پرے زمین پہ اتر رہے ہیں، تو اس نے پوچھا کیا قیامت آ گئی ہے؟ تو فرشتوں نے کہا نہیں، قیامت نہیں آئی ہے۔ کہا پھر کیا ہوا ہے؟ کہا امام عالی مقام کی ولادت ہوئی ہے، رسول اللہ کے اس نواسے کی ولادت ہوئی ہے کہ جو شفیع ہے، شفاعت کرنے والا ہے۔ تو اس ماتوف فرشتے نے، جس کو فطرس لکھا ہے یا فطرس بھی کہا جاتا ہے، پوچھا کیا میری گناہ، کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ تو فرشتوں نے کہا بے شک، کیوں نہیں، آج خوشی کا دن ہے۔ لہذا فطرس کو لایا گیا۔ جب فطرس آیا تو ابھی امام گہوارے میں تھے، بات کو طویل نہیں کرنا ہے، امام ابھی گہوارے میں تھے۔ جب فطرس کو دیکھا حضور سرور کائنات نے پوچھا یہ کون ہے؟ جناب جبریل نے کہا کہ یہ ماتوف فرشتہ ہے، اس کا نام فطرس ہے، یہ اپنی گناہوں کی توبہ حسین کے وسیلے سے کرنا چاہتا ہے، اس کے بالوں پر نہیں ہے۔ تو حضور نے منع نہیں کیا، کیوں؟ کیونکہ وہ خوشی کا دن تھا۔ کہا اس کو لے جاؤ اور حسین کے گہوارے سے مس کر دو۔ روایت میں اس طرح نقل ہوا ہے کہ جیسے ہی حسین کے گہوارے سے مس ہوا، اس کے بالوں پر واپس آ گئے۔ یعنی حسین کی فضیلت ثابت ہو رہی ہے کہ ماتوف فرشتہ بھی اگر حسین کے وسیلے سے توبہ کر لے تو اس کا گناہ بھی معاف ہو سکتے ہیں۔ یہ واقعات اس لیے نہیں بیان کیے جاتے کہ انسان گناہ پہ مصر ہو جائے، نہیں، یہ فضیلت اہل بیت ہے، یہ فضائل اہل بیت ہیں۔ لہذا اس نے جیسے ہی بالوں پر آئے، اس نے پرواز کرنا شروع کیا اور کہا کہ میرے مثل کون ہو سکتا، انا عتیق الحسین، مجھے حسین نے آزاد کیا ہے۔ تو پتہ چلا کہ اگر حسین سے کوئی متمسک ہو جائے، جب حسین کے جھولے میں، جس میں حسین لیٹے ہیں، اور کسی نے منع بھی نہیں کیا، حضور سرور کائنات نے بھی منع نہیں کیا کہ یہ کیا کر رہے ہو، یعنی ہم کو پتہ چلا کہ حسین کی ذات اتنی باعظمت ہے کہ اگر حسین کے وسیلے سے کوئی پروردگار کی بارگاہ میں جاتا ہے تو پروردگار اس کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ جہاں ایک طرف واقعات بہت سارے ہیں، امام عالی مقام کی، ابھی امام کی عمر مبارک 2 یا 3 برس ہے کہ جب آپ تشریف لائے مسجد نبوی میں تو حضور خطبہ دے رہے تھے، لمسے پا کے لیے آپ کا پیر قبا میں الجھا اور فرش مسجد نے جس میں امامت کے بوسے لیے، امام جیسے ہی نیچے آئے رسول نے
अपने खुतबे को मुनक़ता कर दिया, तोड़ दिया खुतबे को, जबकि वहाँ अम्र नवाहिय परवरदिगार बयान हो रही थी और इमाम आली मकाम को अपनी गोद में उठाया, मिंबर पर तशरीफ़ ले गए और इमाम को अपने जानू पर बिठाया और कहा हाजा हुसैन फ़ारिफू, ये मेरा हुसैन है, इसे पहचान लो। यानी अजमत बताई, फजीलत बताई कि ये हुसैन है, इसकी अजमत इतनी ज़्यादा है कि तमाम चीज़ों को पीछे रखा जा सकता है लेकिन हुसैन की अजमत इतनी बालीदा है। आपका पुश्त रसूल पे आ जाना कि जहाँ सुबहान रब्बिल आला व बिहम्द 70 मरतबा हुजूर सरवर कायनात ने कहा, यानी इबादत हुसैन से मुतमस्सिक होने के बाद और बालिदा हो जाती है। इमाम की सखावत, इमाम की फिरासत, इमाम की इबादत की जहां इमाम के लिए लिखा कि 25 हज आपने बापैदा किए हैं, यानी पैदल जाके हज किया है। मदीने से मक्के का सफ़र काफ़ी तवील है, जो हाजी हजरात हैं वो जानते हैं। इमाम को परवरदिगार आलम की इस कदर मोहब्बत थी परवरदिगार से कि जहाँ इमाम आली मकाम ने इस कदर इबादत की, और सखावत तो इमाम की इतनी मशहूर है सखावत कि जब एक शख्स आया और आने के बाद इमाम से कहा कि मुझे कुछ अता कीजिए, तो इमाम ने पूछा कि हिजाज के से कितना आया है, तो किसी ने कहा कि कुछ रकम आई हुई है, इमाम ने कहा इसको पूरी रकम दे दो, वो चला गया। एक रोज और इमाम की, ये तो इमाम की ये फजीलत है, और अगर इमाम की फजीलतों में फजीलत देखना हो तो हदीस क़िसा में इमाम की फजीलत देखी जाए। इमाम की फजीलत ये है कि इमाम की क्या तारीफ बयान की जा सकती है कि जिसकी रोज़े कुशाई का इनाम सूरह दहर है, कि सूरह दहर में वो पंजतन शामिल हैं जिसमें रसूल नहीं हैं, जनाब फिज़ा, जनाब शहज़ादी, अमीर कायनात, इमाम हसन और इमाम हुसैन ने रोटियां दी, 3 दिन रोटियां दी गईं, और तीन दिन रोटियों को देने के बाद परवरदिगार ने सूरह दहर नाजिल कर दिया कि जिनका हर अमल शरीयत बन जाता है, जिनकी हर अदा लौहे महफूज की तकदीर बन जाया करती है। इमाम के पास एक शख्स आया, एराबी था, अरब में मांगने का दस्तूर नहीं है, जब बहुत मजबूर हो जाते तो अरब मांगते हैं। एक एराबी आया, उसने कहा मैंने आपके जद से सुना है कि जिसके अंदर 4 सिफतें हों उससे मांगना चाहिए। इमाम ने कहा वो 4 सिफतें क्या है? कहा सबसे पहले वो शख्स फखरुद्दीन राजी, तफसीर कबीर में वह अल्लमा आदमा कुल्ल अस्माह की तफसीर में इस बात को लिखा, कि जहां आदम को कुल का कुल इस्म सिखाया गया था, कि हुजूर के पास आया एक एराबी और एराबी ने आने के बाद कहा कि 4 चीजें हैं आप के जद ने फरमाया। कहा पहली चीज क्या है? का जो शरीफ हो, जो सखी हो, जिसका चेहरा हसीन व जमील हो, जो ख़ानदानी हो। का आपके ख़ानदान का क्या बयान किया जाए? कि आप ख़ानदान बनी हाशिम के चश्मो चराग हैं और आपका चेहरा चौधवी के चांद की मानिंद है। तो इमाम ने कहा कि बेशक तूने सही कहा, लेकिन मेरे जद ने कहा देने से पहले उसका दीन देखो, मारफत देखो, लिहाजा तू मेरे सवाल का जवाब दे।
उसने कहा पूछिए। इमाम ने कहा क्या हो क्या ना हो। उसने कहा इल्मुन, इल्म हो मगर हिल्म के साथ, फाके हो मगर सब्र के साथ, दौलत हो मगर हया के साथ। आखिर में इमाम हंस पड़े और इमाम ने उसे एक खतीर रकम अता की, यानी इमाम ने यह बताया कि देने से पहले दीन देखना जरूरी है। क्यों? क्योंकि इमाम की पूरी जिंदगी, 28 रजब की तारीख अभी गुजरी, इमाम ने 28 रजब सन 60 हिजरी को मदीना इसीलिए तो छोड़ा था, जहां इमाम ने फरमाया था कि मैं किश्वर कुशाई के लिए नहीं निकल रहा हूं, मुल्क गिरी के लिए नहीं निकल रहा हूं, फसाद बर्पा करने के लिए नहीं निकल रहा हूं, अपनी हुकूमत को बनाने के लिए नहीं निकल रहा हूं। मगर क्यों निकल रहा हूं मैं? अपने जद की उम्मत की इस्लाह के लिए निकल रहा हूं। और कैसी इस्लाह की इमाम ने? और यह हक था इमाम का। और इमाम आली मकाम जो मदीने से निकले, आज लोग एतराज करते हैं, कहते नहीं निकलना चाहिए था, क्यों गए, क्या जरूरत थी जाने की। और माजल्ला सुम्मा माजल्ला यजीद मलून की ताईद करते हैं, कहते उन्होंने तो कत्ल ही नहीं किया, उन्होंने कहां कत्ल किया। जैसे जंगे सिफीन में जनाब अम्मार यासिर को जब बागी गिरोह ने कत्ल किया तो कहा कि हुजूर ने कहा था इसके उनके कातिल तो माजल्ला मौलाए कायनात अमीर अल-मोमिनीन है। क्यों? क्योंकि वही जंग में लेके आए थे। तो अमीर कायनात ने कहा तो फिर इसका मतलब हमजा के कातिल हुजूर सरवरे कायनात हुए, क्योंकि वही जंग में लेके गए थे उनको, कि जिसका मुल्क है यजीद की पैरवी करते हैं लोग, कहते यजीद ने नहीं कत्ल किया, लेकिन इमाम ने वलीद के दरबार में ही ये बात कह दी थी कि मेरे जैसा उसके जैसे की बयत नहीं करेगा। और इमाम ने चाहा कि मामले को सबके सामने बयान किया जाए, लेकिन क्योंकि यजीद को जल्दी थी लिहाजा मामले को पब्लिक के सामने नहीं आने देना चाहते थे। इमाम ने कहा कि कल सुबह हो जाने दो, हम देखेंगे कि कौन अम्र खिलाफत में ज्यादा हकदार है, हम या तुम। मस्जिद नबी में आना, बात करेंगे। लेकिन कहा नहीं, अभी जवाब दीजिए। तो जब इमाम पलटने लगे, वलीद राजी भी हो गया था लेकिन वहां बैठा था मरवान, उसने कहा अगर हुसैन चले गए तो आएंगे नहीं हाथ में, लिहाजा हुसैन का सर। तो इमाम ने वही जो हाशमी जवान, इमाम ने कहा तू कत्ल करेगा या ये कत्ल करेगा, कहा मेरे जैसा उसके जैसे की बयत नहीं कर सकता, क्योंकि वो शराब पीने वाला है। इमाम ने दीन को बचाने के लिए ऐसी कुर्बानी दी कि जो ता कयाम कयामत रहती दुनिया तक कोई इनकार नहीं कर सकता कि हुसैन ने कुर्बानी नहीं दी। और कुर्बानी इमाम ने आसान कुर्बानी नहीं पेश की है, नहीं, इमाम की कुर्बानी अगर आप उसको शुरुआत से लेकर आखिर तक देखेंगे तो आपको नजर आएगा कि इमाम का एक एक स्टेप बिल्कुल कैलकुलेटेड था, कि इमाम को जो करना था इमाम ने उसी वक्त किया। 28 रजब का जिक्र मैंने इसलिए किया ताकि इमाम की अजमत को पहचाने दुनिया। सैयदुश्शोहदा इमाम हैं,
लेकिन इमाम ने दीन को, और इमाम ने दीन को यहीं पर शुरुआत नहीं हुई है दीन को ख़त्म करने की, बल्कि उससे पहले भी इमाम ने लोगों को मुतवज्जे करना चाहा दीन की तरफ, और दीन की तरफ ऐसे मुतवज्जे करना चाहा कि लोग समझें कि दीन क्या है। आप मीना में तशरीफ़ ले गए और मीना में खैमे में लोगों को बुलाया, और बुलाने के बाद यानी सन 60 से पहले, 2 साल पहले इमाम गए और इमाम ने तमाम मुसलमानों को बुलाया, और बुलाने के बाद कहा कि दीन पर यह वक्त आ गया और तुम खामोश बैठे हो। यानी हुर्रियत इस्लामी को जगाने की कोशिश की इमाम ने, लेकिन अफसोस कि लोगों ने इमाम की आवाज़ पर लब्बैक नहीं कहा। अगर उस वक्त लोग लब्बैक कहते तो दीन की सूरत आज दूसरी होती, कि जहां हम इमाम के विलादत का जश्न मना रहे हैं, तो विलादत इमाम की हुई, इमाम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और हर तरफ खुशियां, क्योंकि आसमान इस्मत का एक महताब इस दुनिया में जलवा अफरोज़ हुआ। लेकिन उस महताब से रोशनी कितनी ली, कितनी चीज़ें हमने अक्स की, कितनी चीज़ें हमने सीखी। पूरी हयात तैयबा में इमाम आली मकाम की, आप कहीं पर भी यानी इमाम आली मकाम को इस कदर चाहते थे हुजूर सरवर कायनात, इस कदर चाहते थे कि चाहे हदीसे कैसा हो, चाहे मस्जिद हो, चाहे सजदा हो, और इमाम की अजमत बताई कि अल हसन वल हुसैन सैयदा शबाब अहल जन्ना, कि हसन और हुसैन ये मेरे दो शहजादे जन्नत के जवानों के सरदार हैं। बख़त्म की मैंने अपनी बात, क्यों कहते थे, क्यों जन्नत में वही जाएगा कि जो हुसैन की सीरत पर अमल पैरा हो सके, जो सीरत को इख्तियार करने की कोशिश करे। इमाम आली मकाम की सीरत क्या थी कि जब, बस आखिरी बात में, कि इमाम आली मकाम, अब आप अंदाज़ा करें कि कितना चाहते हैं हुजूर, कितना चाहते हैं कि जब रोज़े ईद बच्चों ने कहा कि कपड़े आने, वो वाक़ नहीं पढ़ना आपके सामने, नहीं बयान करना है, कपड़े आ गए, ईद का रोज़ आया तो जब हुजूर आए और आने के बाद शहजादों ने कहा कि नाना जान मदीने के जो बच्चे हैं उनके पास नाके हैं, यानी वो ईद के रोज नाकों पे बैठ के घूम रहे हैं, और रसूल का कोई अमल, क्योंकि कुरान की मोहर लगी हुई है, बगैर कुरान के कोई बात नहीं, वमा मोहम्मद इल्ला रसूल, मोहम्मद कुछ नहीं सिवाय इसके कि वह हमारा रसूल है। तो रिसालत ने इमामत को अपने कंधों पे बिठाया और दोनों बच्चे बैठे, यानी आप अंदाज़ा करें कि किस कदर चहीते हैं इमाम को, एक शहजादे को दाहिने कंधे पे, एक शहजादे को बाएं कंधे पे बिठाया। तो शहजादों ने कहा कि नाना ये जो बच्चों के पास नाके हैं उनके पास मिहार भी है, तो हमारे पास मिहार नहीं है। तो रसूल अल्लाह ने अपनी जुल्फें, एक जुल्फ इमाम हसन को, एक जुल्फ इमाम हुसैन को दी, तो बच्चों ने कहा, बच्चों ने जुल्फें ले ली, तो कोई सहाबी आ गए कहा कि अरे ये बच्चे हैं, आपको कोई इधर करे, कहा नहीं ये इमाम हैं, इनको पहचानो। हर जगह पर इमाम ने तारीफ करवाई। एक सहाबी आए, उन्होंने कहा कि लाइए मुझे दे दीजिए, तो कहा ये जन्नत के फूल हैं, तो ये जन्नत के दरख्त पे ही अच्छे लग रहे हैं, सूखी टहनी पे अच्छे नहीं लगेंगे। यानी इमाम आली मकाम का मर्तबा, मनसब, जाहो जलाल, हम सबको इस बात की कोशिश करना चाहिए कि इमाम के अकवाल देखें, इमाम की ज़िंदगी देखें, इमाम की सीरत देखें,
करबला के वाकयात को सरसरी ना देखें, बल्कि देखें कि उसके पीछे बैकग्राउंड में क्या है। इमाम हमको पैगाम दे रहे हैं, मैसेज दे रहे हैं, जो मैसेज ऑफ ह्यूमैनिटी है। आइए इसी सआदत मंद मौके पर, इसी बासआदत मौके पर हम परवरदिगार आलम की बारगाह में वसीला सैयदुल शहदा अबा अब्दुल्लाह हुसैन से दुआ गो हूँ कि परवरदिगार इस वक्त जो संगीन हालात पूरी दुनिया में हैं, पूरे आलम इंसानियत इस वक्त एक वायरस से खौफजदा है, परवरदिगार तुझे हुसैन इब्ने अली का वास्ता कि इस मूजी वायरस को इस दुनिया से नेस्तो नाबूद कर दे। परवरदिगार तुझे सैयदुल शहदा का वास्ता कि इस मूजी मरज में जो लोग भी मुब्तला हैं, परवरदिगार उन्हें हुसैन के सदक़े में शिफाए कामिल और आजीज इनायत फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का कि जो भी बीमार उनको शिफाए कामिल और कुल्ली अता फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता है शहीद करबला का कि परवरदिगार हुसैनी चैनल की टीम को हर आफत अर्जी व बल्लियात समावी से महफूज फरमा। परवरदिगार जो लोग भी रोज़ी रोज़गार की तलाश में हुसैन इब्ने अली के वास्ते से उन्हें रोज़ी रोज़गार इनायत फरमा। और आखिरी दुआ जो अहम तरीन दुआ है वो ये है कि मुंतकम खून हुसैन यूसुफ़ जहरा हज़रत हुज्जत के ज़हूर में ताजील फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।